हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, जहां आप सबको मिलेगी दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। आज हम लोग बात करेंगे चेस्ट एंड कोल्ड के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर मेडिसिन है। इसे हम लोग कंबाइन मेडिसिन भी कर सकते हैं। इसका प्रयोग हम रनिंग नोज, स्नीजिंग, आँख से पानी आना, बुखार, दर्द एंड हल्की खांसी के लिए किया जाता है। इस टैबलेट का प्रयोग हम लोग सुबह शाम कर सकते हैं। एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम को ले सकते हैं। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं: नोजिया एंड वोमिटिंग, ड्राई माउथ, हेड चेक, एब्डोमेन पेन। थैंक यू।